नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करती हूँ कि सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज हम करने वाले हैं जल नीति क्रिया का अभ्यास बहुत ही आसानी से। जिनको भी जल नीति क्रिया में कोई भी समस्या आती है या फिर डर लगता है, तो आज का ये वीडियो उन सभी के लिए है। इस वीडियो में हम जल नीति क्रिया के प्रॉफिट लॉस के बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुकी हूँ। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप चैनल में भी जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम सिर्फ इतना ही सीखेंगे कि जल नीति क्रिया का अभ्यास हम सरल से सरल तरीके से किस प्रकार से करें। इस वीडियो में जल नीति क्रिया को हम 5 स्टेप में करने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट स्टेप में हम जल नीति क्रिया के लिए जल तैयार करेंगे। सेकेंड स्टेप में हम जगह का चुनाव करेंगे। थर्ड स्टेप में हम अपनी बॉडी को उसके लिए प्रिपेयर करेंगे। और फोर्थ स्टेप में हम सांसों पर ध्यान देंगे। और फिफ्थ स्टेप में कपालभाति क्रिया होगी। चलिए जानते हैं कि जल नीति क्रिया के लिए हमें कौन कौन से पात्र की ज़रूरत होगी। सबसे पहले नंबर पर तो जल नीति क्रिया का एक लोटा होता है, उसकी ज़रूरत होगी। चाहे तो आप कांसे का ले सकते हैं या फिर स्टील का भी आप ले सकते हैं। प्लास्टिक का यूज़ ना करें, क्योंकि उसमें हम गुनगुने पानी को डालेंगे तो प्लास्टिक का असर उसमें चला जाएगा, इसलिए प्लास्टिक को परहेज रखें। चाहे तो तांबा या फिर स्टील का आप प्रयोग कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर हमें सेंधा नमक की ज़रूरत होती है। सेंधा नमक ले सकते हैं, या ना मिले तो आप नॉर्मल नमक भी ले सकते हैं। तीसरे नंबर पर गुनगुने पानी की। चलिए अब हम पहले स्टेप पर चलते हैं और अपना पानी तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में पानी डालेंगे। उसके बाद अपने गैस को भी ऑन कर देंगे। अब इसको हल्का गुनगुना होने तक छोड़ देंगे। बीच बीच में इस तरह से चेक करते रहे ताकि पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो जाए। फिर उसमें 1/4 चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप पानी के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जिससे पानी इतना खारा हो जाए जितना हमारी आंसू खारा होता है, उतना ही खारा हमें पानी को बनाना है। फिर उसको चम्मच की मदद से अच्छे से घोल लेंगे ताकि सारा नमक पानी में अच्छे से घुल जाए। फिर उसको छन्नी की मदद से छान कर अपने जल नीति के पात्र में भर लेंगे। तो चलिए अब हम सेकंड स्टेप की भी तैयारी कर लिए हैं। आप कहीं बाहर खुले में जाकर इस प्रकार से जल नीति की क्रिया करना शुरू ना कर दें। नीचे में कोई पात्र जरूर रखें, जिसमें जो जल नीति का जो पानी है, जो नासिका मार्ग से निकलने वाली है, उसके लिए एक पात्र, चाहे तो अपने अकॉर्डिंग छोटा ले सकते हैं या फिर बड़ा पात्र भी ले सकते हैं, उस प्रकार से जरूर रखें। क्योंकि जब आप खुले में जल नीति की क्रिया करना शुरू कर देते हैं, तो जो आपकी नासिका मार्ग से गंदगी निकलती है, पानी निकलती है, वो पूरा ही आपके पैर में जाने वाला है। इसलिए एक तरीका जरूर अपनाएं सुरक्षा के लिए। तो चलिए चलते हैं हम अपनी सेकंड स्टेप में। सेकंड स्टेप में हम अपनी बॉडी को इसके लिए प्रिपेयर करने वाले हैं। बॉडी को प्रिपेयर करने के लिए आप कहीं आराम से सुखासन की स्थिति में बैठ जाएं, या फिर आप सीधे खड़े होकर भी कम से कम 3 बार लंबी गहरी सांस जरूर ले और अपने आप को एकदम रिलैक्स कर ले, अपनी बॉडी को रिलैक्स कर ले। तो चलिए अब मैं खड़े होकर अपनी बॉडी को एकदम रिलैक्स कर लेती हूँ, जिसमें मैं सीधे खड़े हो जाऊंगी और 3 बार लंबी गहरी सांस लूंगी। उसके बाद अपनी बॉडी को इस प्रकार से हल्का सा झुकाएंगे। देख लेंगे 90 डिग्री पर अपनी बॉडी होनी चाहिए, और अपनी जो सिर है उसको इस प्रकार से टेढ़ा कर लेंगे। और अपनी बाई नासिका से सबसे पहले पानी को डालेंगे और दाई नासिका से निकाल लेंगे। इसका ध्यान रखेंगे। इस प्रकार से हम करेंगे, जिसमें पात्र को इस प्रकार से अच्छे से पास में ले आए ताकि पानी इधर उधर ना जाए।
उसके बाद अपनी जो जल नीति का पात्र है उसको पकड़े और इस प्रकार से 90 डिग्री पर अपनी बॉडी को बना ले, 90 डिग्री का कोण बना ले। उसके बाद एक बार लंबी गहरी सांस ले लें, बाहर छोड़ें। अब चौथे स्टेप में हम अपनी सांसों पर ध्यान देंगे। आपको एकदम भूल जाना है कि आप नाक से भी सांस लेते थे। पूरी सांसें आपको मुंह से लेनी है, नासिका से, मार्ग से एक भी सांस नहीं लेनी है। इसीलिए सबसे पहले प्रैक्टिस कर लें मुंह से सांस लेने की। उसके बाद अपनी पात्र को की टोटी को इस प्रकार से बाई नासिका में घुसाएंगे। सिर को पहले टेढ़ा कर लें और हल्का हल्का पानी डालेंगे। फिफ्थ स्टेप में होगा कपालभाति क्रिया। इस प्रकार से हाथों को पेट में रखेंगे और झटका देकर कपालभाति क्रिया करेंगे। बलगम को साफ कर ले। उसके बाद फिर से कपालभाति क्रिया करें, जिसमें आपकी नाक में एक भी पानी नहीं बचना चाहिए, सारा पानी बाहर आ जाए उस प्रकार से। चलिए अब दूसरे साइड से भी, यानी कि दूसरी नासिका से भी ये क्रिया कर लेते हैं। अब इस पार आ जाएंगे, पात्र को सही से रख लें। उसके बाद अपनी जो जल नीति का पात्र है उसको रखें। फिर से 90 डिग्री का कोण बना लेंगे अपनी बॉडी को और अपने सिर को इस प्रकार से टेढ़ा कर लेंगे। अब अपनी जो पात्र की टोटी है उसको अपने दाएं नाक में डालेंगे। इस बार मुंह को खुला कर लें। कम से कम 30 सेकंड तक एक ही नासिका से जल नीति की क्रिया करते रहें। अगर बीच में कोई परेशानी होती है तो आप यथाशक्ति रोक सकते हैं। फिर से कपालभाति क्रिया करेंगे। नाक के बलगम को भी साथ में साफ करते जाए, क्योंकि ठंड का मौसम है, बलगम जरूर निकलेगी, तो उसको बीच बीच में साफ करते हैं और कपालभाति की क्रिया करें। नाक में एक भी पानी ना बचे, इस प्रकार से उतने टाइम तक करें। अगर आपको आसानी से इस वीडियो के माध्यम से जल नीति की क्रिया समझ में आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को तो जरूर प्रेस करें। चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।